अगर आप YouTube पर काम करते हो, चाहे शॉर्ट वीडियो बनाते हो, चाहे फिर लॉन्ग वीडियो बनाते हो, कोई मैटर नहीं करता है। आपकी वीडियो में एक बैकग्राउंड म्यूजिक होना चाहिए और उसी के साथ साथ कुछ साउंड इफेक्ट भी होना चाहिए। जब कोई फोटो आप डालते हो, जब कोई वीडियो डालते हो, तो आपको मतलब एक साउंड इफेक्ट जरूर लगाना चाहिए। इस तरीके का साउंड इफेक्ट, इस तरीके का साउंड इफेक्ट, इस तरीके का वाला साउंड इफेक्ट। मतलब ये साउंड इफेक्ट जो है आपकी वीडियो में 4 चांद लगा देते हैं। तो आपको भी अपनी वीडियो में साउंड इफेक्ट को यूज जरूर करना चाहिए। मैंने ऐसे बहुत सारे चैनल देखे हैं जिसमें साउंड इफेक्ट कहीं से कहीं तक नहीं होता है। अगर आप अपनी वीडियो में प्रॉपर साउंड इफेक्ट को यूज करोगे तो आपका वीडियो एंगेजिंग बनेगा। शॉर्ट की बात कर रहा हूं मैं और लॉन्ग की भी बात कर रहा हूं। आपकी वीडियो एंगेजिंग बनेगा, वीडियो को देखने में अच्छा लगेगा पब्लिक को। जब भी पब्लिक आपकी वीडियो को देखेगी, आपका सब्सक्राइबर आपकी वीडियो को देखेगा, लोग आपकी वीडियो को पसंद करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो इसीलिए मैं आपको आज की वीडियो में 20 ऐसे साउंड इफेक्ट देने वाला हूं जो कि बड़े बड़े यूट्यूबर यूज करते हैं, जिसको आप भी यूज कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। सबसे पहले मैं आपको सुनाता हूं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि ये साउंड इफेक्ट आपको कहां से मिलने वाला है। उम्मीद करता हूं कि आपको सारे के सारे साउंड इफेक्ट काफी पसंद आया होगा। अब बात कर लेते हैं कि ये साउंड इफेक्ट आपको मिलेगा कहां से। ये सारे के सारे साउंड इफेक्ट हमने हमारे टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दिया है और हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सिंपल उस पर क्लिक करके ज्वाइन कर लेना है। ज्वाइन करने के बाद जितने भी साउंड इफेक्ट है इन सबको आपको डाउनलोड कर लेना है और अपने वीडियो में यूज करना है। ठीक है दोस्तों, तो आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं किसी और वीडियो में। थैंक यू सो मच।